फिर बता देंगे। आकर सीधा कर यही बैक आगे कर एक बार सेंटर में लिया इसके बीच में थोड़ी और आगे कर दोबारा चल ये कर लेगा ना कटाई कर आने दे बैक चल चल बस रुक जा काट दिए रेस दे तू पीछे कर पीछे चाली भाग जान दे आगे सीधा रख चक्कर कटवा दे आगे जरूर लेगा चल उल्टा लिया सोनू घोड़े को ना आगे करके तेरे कहने लिया उल्टा घुमा के परले कहना बुलाना पड़ेगा
बस रोक दे बैक करके पूरा खाली कर दिया उसने आगे जाके